तेरी पड़ोसन को आई मीन तेरी गर्लफ्रेंड को किडनैप कर लिया है। अगर उसकी जान की सलामती चाहता है तो पुराने वाले एड्रेस पे आ जा। कहाँ जा रहे हो? अर्जेंट काम से बाहर जा रहा हूँ। क्या है? तुझे मेरे लिए अपने मिलते हैं क्या करने के लिए? अबे हंसता क्या है? बता तेरा बॉस कौन है? ये बात कर। हेलो? मैं हूँ इनकी बॉस। तुम अर्जेंट काम से बाहर गए थे ना? घर आओ तो मैं बताती हूँ। क्या जुलूम है?